सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग गाइस। आप कौन? कहाँ लगाया फोन? सो ये नए चेहरे हैं और इसका मतलब क्या है कि आप लोगों को नए नए रिएक्शन देखने को मिल सकते हैं। ये हुई ना बात। तो ये छोटी सी डब्बी है, ये छोटा पैकेट लेकिन बड़ा धमाका है। सबसे पहले शुरू करने वाला है इस छोटे पैकेट के साथ हमारा छोटा पैकेट जो बड़ा धमाका है। तो इसका नेम है स्वीटी। तो स्वीटी को देखते हैं, इसको लेने के बाद कितनी स्वीट रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ नहीं हुआ। ये जो थोड़ा सा बच्चा ले लो अंदर डाल के। बट हमने देखा है कि तानिया को बिल्कुल भी सीख नहीं आई थी। हो सकता है इनमें से किसी को, हो सकता है इनमें से किसी को भी ना सीखा है, आ रही है। तो चलिए दोस्तों शुरू हो जाओ। Damn, boy. हो गया। अरे बस कर भाई। इसको तो पता है, इसने पहले भी किया हुआ है ये वाला चैलेंज मेरे साथ। इसको कंप्लीट करना है। गुजराती सॉन्ग सुना दे चल। अरे गुजराती कोई भी गाना। गाना तुम अब ऐसा आपको स्कोर मारने हैं 10 टाइम्स। चल इसके साथ ही चीखों के साथ 1 2 3 4 5 6 7 8 9। अरे बस बस सुन लो जी ना कि इसलिए नहीं हो रहा, ये डर रही है इसको पाउडर को लेने में ही। दो लड़कियों ने बेइज्जती करा दी है मेरी। बस इसकी आंखें लाल हो चुकी है। थोड़ा पास जाओ कैमरे के, आंखें दिखा दो एक बार टुकड़ू टुकड़ू। Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. यस पीछे आ जाओ। तो दो बार भाई मुबारक हो। पानी पानी पानी। तुम तंबाकू खाती हो ना? विमल बोलो जुबान केसरी। नहीं खुल रहा है, नहीं खुल रहा है तुम्हारा। रजनीकांत पानी कमला बंद। यार ठीक है भी दो छुपके पीछे से। इसका नाम पकड़ के अरे ऐसे से कर देगा। गाइस ये चीज हम लोग प्रमोट नहीं कर रहे हैं, सिर्फ मस्ती कर रहे हैं। पता चल कैसे हैं? हाँ जल्दी चीखना है, जल्दी करना होगा। जोरी खींचो जोरी खींचो। भाई बोला इसके नाक से सब गिर रहा है। मुंह से गिर रहा है वो, मुंह से गिर रहा है। एक बार स्नीज देख लो भाई का, क्या खतरनाक हो रखा है। आंखें लाल भाई, इधर फेस कहीं मेरे मुंह पे पानी मारे इसका। भाई पानी ना ऐसे जाके ना ऐसे वापसी आना चाहिए। It's time to stop. भाई ये पीछे से चीखे मार रही है एकदम से चुप चुप के। थोड़ी देर बाद ठीक है। कुछ हो रहा है। ला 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 ला। ये वो नहीं था, मैं समझ रहा था। जो तूने समझ के लिया ये वो नहीं है। गया. खड़े होके वीडियो में नजर दिखाओगे। कैसा लग रहा है? दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। एक काम कर 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। आंखें लाल हो गई इसकी।
आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। चला गया है बम, चल चुका है बम। सरकार में कुछ हो रहा है। अरे कान में क्यों हो रहा है? कुछ होना हमेशा नाक में चाहिए, नाक में चाहिए, कान में क्यों हो रहा है? कितना फोकस कर रही है इसी पे। हाँ इसी हाथ से हाय ये डर लग रहा है मेरे को। कम ऑन मैन, मैं तुम्हारे साथ हूँ। खींचो। और कोई तुम मुंह में क्या? ये नाक के बाहर लटके रहती है, अंदर नहीं गया। चबाना नहीं, नीचे गिरा। जल्दी सबको आइए। तुम्हें पता है? ये नकली है, पता चलेगी। Let's go sir, let's go। एक और। सबसे बढ़िया रिएक्शन दे रहे हैं भाई, पीछे कटोरी टूट गई। कैमरे के सामने, कैमरे के सामने। वहां पर भी देख क्या ये तो मतलब है, पीछे साफ करना पड़ेगा। कलाकार, देसी कलाकार आ चुके हैं यहाँ पे। सो गाइस, आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी इस वीडियो में, अगर आपको कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाना। और जो लोग अभी तक मेरी वीडियो देख रहे हैं फर्स्ट टाइम, तो प्लीज गाइस आप लोगों को क्या करना है? सब्सक्राइब। तो मिलते हैं आप लोगों से ऐसे ही नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।